ये है दोस्तों बच्चे और ये है इनका फादर, ये है इनकी मदर। दोस्तों आज इस फादर और मदर की मजबूरी के बारे में मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो ये बर्ड आपको याद होगा, हमें ये एक भैया ने लाकर दिया था जो कि उड़कर उनके घर के पास आ गया था दोस्तों। इसके बाद हमने इससे कॉलोनी में ब्रीडिंग ली, इसने बहुत अच्छे बच्चे निकाले। अब इसकी मजबूरी बताता हूँ मैं सबसे पहले दोस्तों आप सभी को। यहाँ पर जो आप फीमेल देख रहे होंगे दोस्तों, इसके पंख ढंग से नहीं उगे, मतलब सही तरीके से इसके पंख नहीं उगे हैं, जिसके कारण ये उड़ नहीं सकती और कॉलोनी के अंदर उड़कर नीचे से दाना खा